साथियों आज हम बात कर रहे हैं जब भी हमारा पेट खराब होता है तो पेट से एक आवाज़ निकलती है जिसको गुड़-गुड़ की आवाज़ कहते हैं और उसको इंग्लिश में इसको क्या है ग्रोलिंग साउंड कहते हैं ग्रोलिंग स्टमक साउंड कहते हैं इसको। ठीक है? तो ब्लॉटिंग होता है हमारे पानी की आवाज़ निकलती है तो इसको समझते हैं ये आखिर ऐसा होता क्यों? तो जो जनरली इसका कारण देखा गया है वो हमारा क्या है पीएच लेवल है इस पे डिस्टर्ब होने लगता है यानी पीएच के फ्लक्चुएशन की वजह से समस्या होती है। अब हम इसको समझते हैं ऐसा क्यों होता है? तो जब भी हम खाना खाते हैं यानी खाना लिया और हमारा जो फूड हमारे माउथ में गया तो माउथ में जाने के बाद इसमें सलाइवा निकलता है यानी लार निकलती है और लार हमारे पूरे फूड में मिक्सअप हो जाती है और हमारे क्या है बॉल लाइक स्ट्रक्चर बनता है जिसको बोलस कहते हैं और ये बोलस हमारे क्या है हमारे ऊसोफेगस की सहायता से हमारे स्टमक यानी आहार नाल में चला जाता है यानी इसको आमाशय कहते हैं। स्टमक में जाएगा तो वहाँ पे बहुत सारा एसिड का सिक्रेशन होता है उस एसिड का नाम है HCl एसिड का सिक्रेशन होता है जिसको हाइड्रोक्लोरिक एसिड के नाम से जानते हैं। तो इसका जो पीएच होता है हमारा क्या है 1.3 से लेकर 3.6 पीएच यानी हाईली एसिडिक इन नेचर में हमारा होता है। अब जो वहाँ पहुँचा इसको हम लोग कायम के नाम से जानते हैं। जो फूड पहले बोलस था, बोलस के बाद हमारा कायम हो गया, लेकिन जो कायम फूड होता है ये सेमी सॉलिड फूड होता है। इसमें HCl भी होंगे और भी कुछ हमारे एंजाइम्स इसमें क्या है यहाँ पे निकलते हैं। इसके बाद में यहाँ के बाद में ये खाना हमारा सीधा पहुँच जाता है ड्यूडेनम में। तो ड्यूडेनम हमारा क्या एक स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट होता है और इसका नेचर कैसा है जब भी हमारा स्टमक यानी आमाशय से खाना हमारे ड्यूडेनम में जाएगा तो ये एसिडिक होता है। जैसे ही ड्यूडेनम में पहुंचेगा तो वहां पे बहुत सारा वाइल का सिक्रेशन होता है। तो वाइल का सिक्रेशन कहाँ से होगा तो गॉल ब्लैडर में होता है और गॉल ब्लैडर में स्टोर कहाँ से होता है लिवर से होता है। तो यहाँ पे बहुत सारे हार्मोन का सिक्रेशन होता है। तो जैसे CKK होता है तो ये हार्मोन हमारे जैसे फूड हमारे ड्यूडेनम में पहुंचता है तो वहां से बाइल का सिक्रेशन को स्टिमुलेट करते हैं और बाइल सिक्रेशन होने लगता है। जब बाइल सिक्रेशन होगा तो बाइल का पीएच दूसरा होता है। खासकर हमारे बाइल का जो मेन मोटिव होता है डाइजेशन ऑफ द फैट को यानी जो हमारे वसा युक्त पदार्थ होते हैं फूड होते हैं उनको डाइजेशन करने के लिए यूज होता है। जैसे ही बाइल का सिक्रेशन वहां पे होगा तो उसका पीएच बाइल का हमारा होता है 7.2 से लेकर 8.6 के आसपास तक इसका पीएच यानी हमारा क्या है क्षारीय होता है, एल्कलाइन इन नेचर में होता है। फूड हमारा जैसे एसिडिक से हमारा क्या है क्षारीय में कन्वर्ट हो जाता है यहाँ पे। तो एक जैसे एसिड से उसको न्यूट्रलाइज हमारा कर दिया जाता है फूड। तो ये हमारी क्या एक सामान्य प्रक्रिया होती है जिसमें डाइजेशन हमारा बहुत अच्छा होता है। अब हम बात कर रहे हैं ये आवाज गुड़-गुड़ यानी साउंड हो रहा है हमारे पेट में, ऐसा क्यों हो रहा है? कौन-कौन से रीजंस हो सकते हैं? तो सबसे पहले तो रीजन हमारा क्या है हमारे इंटेस्टाइन आहार नाल का पीएच डिस्टर्ब हो गया है। तो पीएच क्यों डिस्टर्ब हो गया? या तो हमारे बाइल का सिक्रेशन कम हो गया यानी बाइल हमारे इंटेस्टाइन में प्रॉपर नहीं पहुंच पा रहे हैं। ये क्यों हो रहा है? इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारे कहीं लिवर से बाइल का सिक्रेशन कम हो चुका है और इसकी वजह से हमारे प्रॉपर कहीं ना कहीं हमारे जो पाथवे में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स है। ठीक है? दूसरा जो चीज हो सकता है हमारा जो खान पान की थोड़ी सी हैबिट गलत है। जैसे हम बहुत ज्यादा साल्टी फूड हम ले रहे हैं। दूसरा हम कार्बोनेटेड बेवरेज ले रहे हैं जैसे कोको कोला है और भी हमारे बेवरेजेस आ जाते हैं जिसकी वजह से हमारे इंटेस्टाइन का थोड़ा सा डिस्टर्ब होने लगती है हमारे जो फ्लोरा होता है। तीसरा हमारा होता है जैसे फ्लूइड रिटेंशन देखने को मिलता है यानी हमारे आहार नाल के आसपास थोड़ा सा पानी जमाव हो जाता है। ये खासकर प्रेगनेंसी में ज्यादा आपको देखने को पड़ेगा। इसके बाद गट फ्लोरा होते हैं। तो गट फ्लोरा क्या होते हैं ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं। तो ये हमारे जैसे फंजाई हो सकते हैं, बैक्टीरिया हो सकते हैं, इंटेस्टाइन के संग एसोसिएशन करके रहते हैं, सिम्बायोसिस करके रखते हैं जो हमारे यूजफुल होते हैं। तो ये मैकेनिज्म कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होने लगती है हमारी पूरी इंटेस्टाइन की। तो उसकी वजह से हमारे पेट में इंडाइजेशन की समस्या होती है और खासकर जो आवाज पानी की निकलती है गुड़-गुड़ की आवाज आती। वैसे तो ये सामान्य कभी-कभी होता है तो ऑटोमेटिक ठीक हो जाता है जैसे हम थोड़ा खान-पान और हमारा दिनचर्या अच्छा होता है। लेकिन अगर किसी को समस्या लगातार बनी हुई है तो इन चीजों पे जो मैंने बताया इनको थोड़ा सा कंसीडर करिए। लिवर को एक बार देख लीजिएगा और इंटेस्टाइन में खान-पान हम ले रहे हैं उसको एक बार देख लीजिएगा। और भी कोई समस्या ऐसी लग रही है तो एक बार जांच इसकी करा लीजिएगा। तो सेशन में बस इतना ही।